हेलो गाइस एंड वेलकम टू अ न्यू वीडियो। ये है OnePlus 9 Pro 163.2 by 73.6 by 8.7 मिलीमीटर डायमेंशंस बॉडी के साथ, वेट्स का 197 ग्राम, 6.7 इंचेस डिस्प्ले साइज के साथ, 1440 बाई 3216 पिक्सल रेजोल्यूशन डिस्प्ले के साथ। मेमोरी इसमें एक्सटर्नल मेमोरी नहीं आएगा और इसका इंटरनल मेमोरी कार्ड इसमें 128 GB 8 GB रैम के साथ और 256 GB 8 GB के साथ और 256 GB और 12 GB के साथ इसका रैम पाया जाता है इंटरनल स्टोरेज में। मेन कैमरा इसमें 48 मेगापिक्सल वाइड में, 8 मेगापिक्सल टेलीफोटो में, 3 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड में, 2 मेगापिक्सल मोनोक्रोम में इसका मेन कैमरा है। वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दें।